बसमिल्लर अल्लाम आलकम प्यारे दोस्तों मेंफ़े चैनल में आपको खुश आमदीद मेरा नाम मोहम्मद एहसानल सज्जाद है और आज की इस वीडियो में हम मुस्लिम उम्मा के चौथे खलीफ राशिद आयशर मुबरा में से एक रसूल अल्लाह सल्हु वसलम के चचाजाद और दामाद अबुल हसन सदनालीतज़ा अल हाशमी अलशी रजी अल्लाह तन की अजवाज और औलाद के बारे में जानेंगे यानि आपने अपनी ज़िंदगी के मुख्त अवकात में कितनी शादियाँ और निकाह किए और उनसे आपकी कितनी औलाद हुई दो सौ मशहूर रिवायात के मुताबिक हज़रतली रजी अल्लाह इस्लाम के जहूर से दस साल कबल पैदा हुए इनके वाल अबू ब और वालदा फातमा बिनते असद दोनों हाशमी ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे और आपस में चचाजात थे आप अपने भाइयों में सबसे छोटे थे और अभी चंद साल के थे कि अहल मक् शदीद क़त में मुबतला हो गए आपके वाल अबू ताब चूँकि कसीर आयाल थे और कहत की वजह से उन्हें तंगदस्ती ने आ लिया था इस वजह से रसूल अल्लाह सल्लासम ने अपने चचा पर से कुछ बोझ हल्का करने के ख्याल से हज़रत अली को उनसे अपनी किफालत में ले लिया और अपने घर ले आए इस तरह उसके बाद हजरत अली रज़ी की परवरिश रसूल अल्लाह सल्लाम के बैत अथर में हुई फिर जब इस्लाम का ज़हूर हुआ तो अली कर रमल्ह वजह ने बच्चों में से सबसे पहले इस्लाम लाने का शर्फ हासिल किया रिवायत के मुताबिक इन्होंने हज़रत फ़ातमा रजी अल्लाह तह के बाद मुख्तलिफ़ अवात में कम से कम आठ शादियाँ की जिनकी हैसियत साबित है इसके अलावा आपकी बहुत सी बंदियाँ भी थीं जिन्हें उमहत औलाद कहा जाता है इनसे आपकी बहुत औलाद हुई मशहूर मरख अलामा इबन जरीर तबरी रहमत आलै के बखौल हजरत अली की कुल औलाद की तादाद इकतीस थी जिनमें चौदह बेटे और सत्रह बेटियाँ शामिल हैं जो आपकी मुख्तलिफ़ बीवियों और बंदियों से पैदा हुए इनमें से बास बीवियाँ आप ज़िंदगी में ही वफात पा गईं और बाज को आपने तलाक दे दी जबकि वफात के वक्त आपने चार बीवियां छोड़ी दोस्तों सबसे पहला निकाह रसूल सल्ला की सबसे लाडी बेटी हजरत फातमा रजी अल्लाह किया, जिसका महर राज कौल के मुताबिक चार सौ अस्सी दरहम ठहरा यह निका सन दो हिजरी में हुआ जब आपकी उम्र बाईस या तेईस साल थी हज़रत फ़ातमा रजी अल्ला तह से आपके बेटे हजरत हसन और हजरत हुसैन हुए और बाद ने कहा है कि महसिन भी हज़रत फ़ातिमा से पैदा हुए जिनका बचपन ही में इंतकाल हो गया था जबकि बेटियों में जैनब अलबर और उमिक अलसूम अलबरा शामिल हैं और दोस्तों ये बात जहन नशीन कर लें कि जब किसी बेटी के नाम के साथ अलकुबरा या बेटे के नाम के साथ अलबर लगता है तो इसका मतलब ये होता है कि यही नाम बाद में किसी और बेटे या बेटी का भी रखा गया जिनके नाम के साथ फिर असगरा या असगर लगता है मसलन जैनब असुगरा या मुहम्मद असगर और अगर तीन एक जैसे नाम हो, तो फ़र्क करने के लिए अलवस्ता या अवसत दरमियान वाले के नाम के साथ लगाते हैं दोस्तों सौ हज़रत फातमा की हयात तक जो नबी करीम अलैहि वसल्लम के विसाल के छः माह बाद फौत हुई हज़रत अली ने मजीद कोई निकाह न किया और बुखारी शरीफ की रिवायत में ये भी आया है कि फ़तेह मक्का के बाद जब अबू जहल का ख़ानदान मुसलमान हो गया तो हजरत अली ने अबू जहल की बेटी से निकाह करना चाहा तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी इजाज़त नहीं दी और फरमाया कि मैं अल्लाह के हलाल करदा को हराम और हराम करदा को हलाल तो नहीं करता लेकिन अल्लाह की कसम अल्लाह के रसूल की बेटी और अल्लाह के दुश्मन की बेटी एक शख्स के पास जमा नहीं हो सकती चनाचे हजरत अली ने इस शादी का इरादा तर्क कर दिया फिर हजरत फातमा की वफात के बाद आपने मुतद शादियाँ कि जिनकी तरतीब वगैरह कतई और यकीनी तौर पर महफूज नहीं कि पहले किस से निका हुआ और बाद में किससे हुआ अलबत् आपके आठ निका हजरत फातमा के बाद सबित हैं इसके अलावा अगर आपने कोई निकाह की तो अल्लाह ही बेहतर जानता है तो सदरद फ़ा के इंतकाल के बाद हजरत अली ने बनीन फ़ातमा बिन हिसाम अलकल्लाबिया से पाँच सौ दरहम के एवज निकाह किया जो बनु आमिर बिन सा की शाख बनु किलाब से ताल्लुक़ रखती थी और इनका ख़ानदान बहादुरी और शाहसवारी में पूरे अरब में मशहूर था अरब का मशहूर शाह सवार और शायर लबीद बिन रबिया आमिर बिन तुफैल और इन दोनों का चचा अबू बरा अल आमिरी, जो मलायबास के लकब से पूरे अरब में मशहूर था और बहादुरी और शुजात में मिसल था ये उमुल बनीन के ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे और तीनों नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में इस्लाम ले आए उमुल बनीन से हजरत अली के चार बेटे हुए जिनके नाम अब्बास जो अब्बासमदार के नाम से मशहूर हुए इसके अलावा अब्दुल्ला अलबर जाफर और उस्मान हैं ये चारों वाक़ करबला में हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह तन के साथ शरीक रहे और अब्बास अलमदार के अलावा तीनों शहीद हो गए दोस्तों इसी तरह हजरत अली रजी अल्लाह तन नेत फ़ातमत ज़ाहरा की वफ़ात के बाद उनकी भांजी और रसूल अल्लाह सल्हु वसलम की नवासी उमामा बिन त्यबल आस बिन रबी से निकाह किया आप सल वसलम इनसे वालहाना मोहब्बत रखते थे नमाज़ में क़याम की हालत में उठा लेते और जब सजदा करते तो इनको बिठा देते थे इनके वालिद वालद अबुलास रजी अल्लाह तन बनुब्द शम से ताल्लुक रखते थे और हजरत खदीतलकब्र रजी अल्लाह तह के भांजे भी थे और फतेह मक्का से कबल इस्लाम लाए हजरत फातिमा ने वफात से कबल हजरत अली को वसीयत की थी कि मेरे बाद मेरी भांजी उमामा से निकाह कर लेना चुनाचे हजरत अली ने वसीयत की तामील करते हुए ओमामा से निकाह फरमाया और ये आपकी शहादत तक आपके निकाह में रही इनसे आपके एक बेटे मोहम्मद अवसत पैदा हुए जो हिल अली के लकब से मशहूर हुए ये भी अपने भाई हजरत हुसैन के साथ वाक़ करबला में शहीद हुए जबकि बाज के मुताबिक इनकी वफात खुरासान में हुई बहरहाल ईरान के सूबा असफहान में एक मिसार है जो इनके नाम से मंसूब है अल्लाह तो उस हजरत फातिमा के अलावा अली ने जिन औरतों से शादी की उनमें सबसे मशहूर अरब कबीले बकर बिन वायल की शाख बनू हनीफा से ताल्लुक़ रखने वाली खौला बिनते जाफर भी थी ये अपने वतन यमामा में रहती थी और हज़रत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तन के दौरे खिलाफत में होने वाली फितने इरतदात की जंगों के बाद कैद होकर आई थी हज़रत अली ने इन्हें आज़ाद करवाकर इनसे शादी कर ली इनसे से आपके बेटे मोहम्मद अलबर पैदा हुए जो अपने भाइयों से तमीज़ करने के लिए अपनी वालदा के कबीले की नस्बत से मोहम्मद हनफिया के नाम से ना मशहूर ना हुए यह इल्म और इबादत के साथ साथ और शुजात में भी इंतहाई दर्जे पर थे और हमेशा अपने वाल के दस्तरास्त और पुष्त पनाह रहे दोस्तों इसी तरह हजरत अली ने साहिबतुल हजरतन हज़रत असमा बिन त्योमैस रजी अल्लाह तह से निकाह किया जो कबीला खुसम बिन अनमार की शाख शहरान से ताल्लुक़ रखती थी आपसे निकाह से पहले ये आपके बड़े भाई हज़रत जाफ़र बिन अबी तलेब रजी अल्लाह तन के निकाह में थी और इन्हीं के साथ हबशा की तरफ हजरत की हज़रत जाफर की शहादत के बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तन ने इन निकाह किया और उनकी वफात के बाद यह अली के निकाह में आई इस तरह ये खुलफाए राशिदीन में से दो खुलफा की जोजा रही उमुल मम्रीन ममूना बिन रजी अल्लाह ताला, रजी ताला रजी आन उम्मुल मम्रीन जैनब बिन तजैमा रजी अल्लाह और हजरत अब्बास रजी अल्लाह की जौजा लुबाबा अल बिन त हारिस हजरत असमां की माँ शरीक बहनें थी जबकि हजरत हमजर रजी अल्लाह तन की जोजा सलमा उमैस इनकी हकीकी बहन थी इनकी वालदा हिंद बिनते औफ भी सहाविया थी और यमनी कबीले हिमियर बिन सबा से ताल्लुक़ रखती थी हजरत असमा वफात तक हजरत अली के साथ रही इनसे आपके बेटे यही मोहम्मद अलगर और पैदा हुए दोस्तों असमा असमा उमैस के बाद हजरत अली ने तगलब बिन वायल की शाख बनु जश्म बिन बकर से ताल्लुक़ रखने वाली उम्म हबीबा अहबा बिन तेबाद बिन रबिया से निकाह किया ये उन औरतों में से थी जिन्हें हजरत खालिद बिन वलीद रजील्ल्ला त ने आयन उत्तमर की फ़तह के वक्त गिरफ्तार किया था फिर बाद में हज़रत अली ने इन्हें अपने अकद में ले लिया इनसे से आपके बेटे उमर अलबर जो बाद में उमर अतरफ के नाम से मशहूर हुए और बेटी रुक़या पैदा हुए इसी तरह हजरत अली ने सन उन्नीस हिजरी में बनु कल्ब से ताल्लुक़ रखने वाली मुहैया बिन तम्राक़ैस से निकाह किया जो एक साल बाद ही फौत हो गई इनके वालिद वालद इम्राक़ैस बिन आदि कल्ब के सरदार थे जिन्होंने मुहैया के अलावा अपनी एक बेटी सलमा बिन तम्राखैस को हजरत हसन के निकाह में जबकि एक बेटी रुबाब बिन तम्राक़ैस को हज़रत हुसैन के निका में दिया मुहैया से हजरत अली की एक बेटी उम याला या हारसा पैदा हुई जो बचपन ही में फोत हो गई दो इसी तरह हजरत अली की जवजात में बनो सकीफ से ताल्लुक़ रखने वाली उम सईद बिन त्यौरु भी थी जो बनो सकीफ के सरदार औरवा बिन मसूद रजी अल्लाह तन की बेटी थी। इनसे आपने सन बीस हिजरी में निकाह किया इन आपकी बेटियाँ उमुल हसन और रमला अलकुबरा पैदा हुईं जबकि एक कॉल के मुताबिक उमर अल अलसत और उम कल्सूम भी पैदा हुए वालम दोस्तों हजरत अली की सबसे आखिरी जोजा बनो तमीम से ताल्लुक़ रखने वाली लैला बिनते मसूद अदारमिया थी ये आपकी यकीन आखिरी जोजा थी क्योंकि इनकी पैदाइशी सन बाईस हिजरी में हुई और ये आपकी अक्सर औलाद से उम्र में छोटी थी आपसे इनका निकाह सन पैंतीस या छत्तीस हिजरी में हुआ और इनसे आपके तीन बेटे हुए सन सैंतीस हिजरी में अब्दुल्ला अलगर सन अड़तीस हिजरी में अबू बकर जबकि उनतालीस हिजरी में उबैदुल्ला बिन अली पैदा हुए ये तीनों हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन के साथ वाक़ करबला में शरीक हुए जिसमें अब्दुल्ला और अबू बकर शहीद जबकिबैदुल्ला को कैद कर लिया गया जो कुछ साल बाद सन सतासठ हिजरी में शहीद हुए वल्लुआ हु दोस्तों इसके अलावा मुख्तलिफ उमहाते औलाद से भी हजरत अली की बहुत औलाद हुई क्योंकि आप चार बीवियां और उन्नीस उमलद यानी बंदियाँ छोड़कर शहीद हुए बांदियों से होने वाली आपकी बेटियों के नाम जो अलामामा तबरी अलैह ने जिक्र किए हैं वो उम हानी ममुना जैनब असुगरा रमला असुगरा नफीसा जिनकी कुत उम कल्सूम असुगरा थी फातमा उमामा खदीजा उमुल कराम उम जाफर उम सलमा और जुमाना हैं सही तादाद और नाम अल्लाह बेहतर जानता है दोस्तों इस तमाम औलाद में हजरत अली रजी अल्लाह ताल की नसल सिर्फ पांच बेटों से चली जिनमें हजरत हसन हजरत हुसैन मोहम्मद इब्दुलहनफिया उम्रबन के बेटे अब्बासमदार और अब तगलबिया के बेटे उमर अल तरफ शामिल हैं इनके अलावा बाकी या तो शहीद हो गए या उनसे आगे नस्ल जारी न हो सकी अल्लाह इसके साथ ही दोस्तों ये वीडियो अपने अख्ताम को पहुंची अगली वीडियो तक के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ अल्लाक वरहत वा ला वर्का